बिल्कुल इजी छोड़िए, रख लो। बॉडी लूज छोड़िए, आपको टाइट। बॉडी एकदम लूज छोड़िए, ठीक है। करवट लेके उठना है, उधर की तरफ लेट जाएगा। लूज, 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 छोड़ो, मेरी साथ छोड़ो, मेरी साथ छोड़ो, मेरी तरफ करवट ले लो आप, लेट जाओ, ठीक है। यहाँ से पकड़ सकते हो, ठीक है। एक गहरी सांस लो, छोड़ो, इधर करवट ले लो, एक गहरी सांस लीजिए, रख लो सर, रख लो, एक गहरी सांस लो, छोड़ो, ठीक है, बिल्कुल ढीला छोड़ दो। टाइट मत करो, ढीला छोड़ दो, जैसे ये पैर छोड़ा। गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, थोड़ी सी करिए। दूध छोड़ दीजिए, एक आप चक्कर लगा के आइए और बताइए आपको कैसा महसूस होता है। आ जाइए, अभी आपको कैसा फील हो रहा है? एकदम फर्स्ट क्लास, बिल्कुल दर्द नहीं है। जो पहले आपको दर्द हो रहा था, आप बिल्कुल टेंस होकर चल रहे थे, टेढ़े चल रहे थे, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं, अच्छा फील कर रहे हो? बिल्कुल। ओके।